ਸਿੱਖੀ ਏ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲੀਏ ਤੇਰੇ ਬੜੇ ਅਨੋਖੇ ਰੰਗ ਤੇਰੇ ਭਾਗਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਤੇਰੇ ਲੇਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਤੈਨੂੰ ਚਰਖੜੀ ਚੜਿਆ ਵੇਖ ਕੇ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਰਹਿ ਗਈ ਦੰਗ ਤੂੰ ਕੀ ਕਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਬਸੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਜੜਾਂ ਇਹ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹੈ ਉਮੰਗ ਹਮ ਸਿੱਖੀ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹਮ ਕਰਤੇ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਆਏਗਾ 96 ਕਰੋੜ ਸਿੰਘ ਸਜੇਂਗੇ ਤੋ ਆਪਕੋ ਜਾਣ ਕੇ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਗੀ ਕਿ 96 ਕਰੋੜ ਸਿੰਘ ਸਜ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਔਰ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਵੀ ਆਏਗਾ ਇਸਕੀ ਵੀ ਆਪ ਲੋਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋਗੇ ਨਾ ਜਿਤਨਾ ਮਤਲਬ ਦਬਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਤਨਾ ਹੀ ਉੱਪਰ ਆਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਦੀਆ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਪਿਤਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਜੋ ਦੀਆ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਕੀ ਤਾਕਤ ਕਾ ਕਿਸੇ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਤਾਕਤ ਆਪ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇਖਣਾ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੋਗਾ ਇਤਿਹਾਸ ਮੈਂ ਹੈ ਆਪ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਤਾ ਦੇਣਾ ਅਗਰ ਇਹ ਗਲਤ ਹੋ ਤੋ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਥਾ ਨਾ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਕੋ ਖਾਲੀ ਇੱਕ ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਲਿਖਿਆ ਤਾ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਪਿਤਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇੱਕ ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਉਸ ਜ਼ਫਰਨਾਮੇ ਉਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੰਜੇ ਪਰ ਬੈਠ ਗਿਆ ਤਾ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਉੱਠ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਥਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਇਹ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਕੀ ਤਾਕਤ ਨਾ ਉਸਕੋ ਧਮਕੀ ਦੀ ਨਾ ਉਸਕੋ ਮਾਰਿਆ ਪੀਟਾ ਇੱਕ ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਉੱਠ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਚਾਰਪਾਈ ਸੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਚਲਾਏਗਾ ਦੁਨੀਆ ਸੇ ਚਾਰਪਾਈ ਸੇ ਨਹੀਂ ਉੱਠ ਪਾਇਆ ਥਾ ਇਹ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਕੀ ਤਾਕਤ ਇਹ ਹੈ ਤਾਕਤ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਕੀ 96 ਕਰੋੜ ਸਿੰਘ ਹੋ ਕੇ ਤੋ ਆਪਕੋ ਬਾਰ ਬਾਰ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਦਿਖਾ ਲਈਏ ਬਾਰ ਬਾਰ ਤਸਵੀਰੇ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦੀਏ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪ ਦੇਖਦੇ ਜਾਣਾ ਸਾਥ ਕੇ ਸਾਥ ਜੋ ਤਸਵੀਰੇ ਚਲਤੀ ਜਾਏਗੀ ਉਨ ਤਸਵੀਰੋਂ ਆਪ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਉਸਕੋ ਉਸ ਪਰ ਲਗਾ ਦੇਂਗੇ ਹਮ ਉੱਪਰ ਲਗਾ ਦੇਂਗੇ ਆਪ ਉਸਮੇ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਇੱਕ ਜੋ ਸਭਸੇ ਬੜੀ ਬਾਤ ਦਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਝ ਗਿਆ ਥਾ ਨਾ ਵੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਬੋਲਿਆ ਥਾ ਨਾ ਪਹਿਲਾ ਇੰਡੀਅਨ ਕੋਈ ਆਇਆ ਹੈ ਜਿਸਕੋ ਵਹਾਂ ਪਰ ਉਸ ਮੰਚ ਪਰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਕਿਸਕੋ ਮਿਲਿਆ ਥਾ ਉਹ ਦਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਝ ਕੋ ਵਹਾਂ ਉਸਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਬਾਤ ਬੋਲੀ ਥੀ ਕਿਸ ਕਿਸ ਕੋ ਯਾਦ ਹੈ ਉਹ ਬਾਤ ਇਹ ਬਤਾਓ ਵਹਾਂ ਤੋ ਉਹਨੇ ਬੋਲਿਆ ਤਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਥਾ ਦੁਨੀਆ ਕਾ ਸਭਸੇ ਬੜਾ ਸਟੇਜ ਬੋਲਿਆ ਜਾਤਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਲਾਕਾਰ ਕੇ ਲਈ ਪਹਿਲੇ ਇੰਡੀਅਨ ਕਲਾਕਾਰ ਕਾ ਵਹਾਂ ਪਰ ਨੰਬਰ ਪੜਿਆ ਥਾ ਉਹ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਪੁੱਤਰ ਦਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਝ ਕਾ ਪੜਿਆ ਥਾ ਦਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਝ ਤੋਂ ਯਾਦ ਹੋਗਾ ਨਾ ਜੋ ਟਵਿੱਟਰ ਕੇ ਉੱਪਰ ਰੇਲ ਬਣਾ ਦੀ ਥੀ ਕੰਗਣਾ ਕੀ ਸਭ ਕੋ ਯਾਦ ਹੋਗਾ ਉਹੀ ਦਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਝ ਉਸਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬਾਤ ਬੋਲੀ ਬਾਈ ਉਹ ਬਾਤ ਮਤਲਬ ਜਦ ਵੀ ਸੁਣਤੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹਾਂ ਯਾਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਬੋਲਿਆ ਹੈ ਨਾ ਸਹੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸੱਚਾਈ ਹੈ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚਾਈ ਆਪ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਉਸ ਬਾਤ ਕੋ ਵੀਡੀਓ ਵੈਸੇ ਵੀਡੀਓ ਪਹਿਲੇ ਬਤਾ ਦਿੱਤੇ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਕਹੀਂ ਆਪ ਸੋਚੋ ਕਿ ਐਸੇ ਹੀ ਕਰ ਦਿਆ ਕੁਛ ਤੈਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਹਰ ਕੋਈ ਨੈਗੇਟਿਵ ਬੋਲ ਕੇ ਫੇਮ ਅਟੈਂਸ਼ਨ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ ਮਰਗਾ ਤੇ ਨੱਚੀਏ ਨਾ ਸ਼ਗਨਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਕੇ ਪਿੱਟੀ ਦਾ ਬਾਪੂ ਸਿਰ ਤੋਂ ਲਈ ਨਾ ਬੜਾ ਰੋਗ ਤੇਰੀ ਪੱਗ ਚਿੱਟੀ ਦਾ ਬਾਪੂ ਸਿਰ ਤੋਂ ਲਈ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਮਾਣ ਤੇਰੀ ਪੱਗ ਚਿੱਟੀ ਦਾ ਆਓ ਐਜ਼ ਏ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਇਕਜੁੱਟ ਹੋਈਏ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੇ ਉਂਗਲਾਂ ਨਾ ਚੱਕੀਏ ਏਕੇ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵੰਡਣ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਵੰਡਣ ਲਈ ਸੋ ਆਪਸ ਨਾ ਲੜੀਏ ਸੋ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਾ ਉਹਨਾਂ ਲਈ इतने बड़े मंच के ऊपर सिद्धू मूसे वाले को याद किया सोच कर देख लो आप सिद्धू मूसे वाला कौन था वो भी आपको सुनवा दिया है तस्वीरें साथ के साथ आप देख चुके हो तस्वीरें चलती रहेंगी साथ के साथ और भी बहुत सी हैं कि क्षण में करोड़ी सिंह सज चुके हैं और खालसा राज आएगा खालसा राज शुरुआत हो चुकी है ये देखो ये जितने भी सिंह सज रहे हैं ना सारे के सारे विदेशी हैं कोई कनाडा से है कोई अमेरिका से है कोई कैलिफोर्निया से है मतलब ये सुबह शाम गुरबाणी का पाठ भी करते हैं अमृत भी छकते हैं ये भी बता रहे अमृत भी छकते हैं फोटो में आप देख लोगे आपको पूरा दिखाई दे जाएगा अमृत भी छकते हैं तो आप कैसे सोच रहे हो कि खालसा राज नहीं आया और जो आपको सबसे बड़ी ताकत दे रखी है शब्द गुरु सुबह शाम और कुछ नहीं तो आप वाहेगुरु का जाप तो कर ही सकते हो सुबह शाम ज़्यादा भी नहीं भाई आप 24 घंटे इसमें लगे रहो लेकिन इतना जरूर करना कि अकाल पुरुख किसी का गलत ना करें हम और सरबत्ता भला मांगने वाली कौम है ये सुबह शाम सरबत्ता भला मांगती है सारी दुनिया का भला मांगती है उस कौम के बारे में हम सोच के हैरान है कौम तो चाहे कोई भी हो कौम सभी महान है वो इसलिए तो बाबा नानक ने नहीं कहा कभी दशमेश पिता गुरु गोविंद सिंह महाराज किसी को नहीं कहा कि भाई अपना धर्म बदलो याद होगा ना भाई कन्हैया
जो दशमेश पिता गुरु गोविंद सिंह महाराज के साथ थे, भाई का नहीं या तो याद होगा ना कि भूल के वो दुश्मनों को भी पानी पिला रहा था। जब गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के पास उसकी रिपोर्ट लगी तो पूछा कि भाई कन्हैया ये क्या कर रहे हो आप? बोला जंग के मैदान में मेरे को तो कोई दुश्मन दिखाई दे ही नहीं रहा, जैसे जंग खत्म होती थी वो मरम पट्टी भी करता था उनकी दुश्मनों के, पानी भी पिलाता था। ये वो कौम है सरबद्दा भला मांगने वाली सुबह शाम, और इस कौम के ऊपर कोई उंगली चखता है तो फिर उससे गिरा हुआ इंसान हम तो मानते नहीं। और सबूत के तौर पर आपके फोटो दिखाए कि खालसा राज आ चुका है, सिर्फ घोषणा होनी बाकी है, घोषणा घोषणा बाकी है। वो जो बार बार कह रहे थे ना खालसा राज, ये है वो खालसा राज। और जो इसने बताया कि टांग खींचने के लिए तो दुनिया बैठी, भाई कोई बोल लो सिक्की के बारे में बोलते ही टांग खींचेगी, दुनिया बैठी है टांग खींचने के लिए। तो कम से कम अपनी एकता तो बनाओ, अपनी एकता बनाओ, अपनी एकता मत तोड़ो। अगर आप अपनी एकता तोड़ दोगे ना तो दुनिया तैयार बैठी है आपको, तैयार। ये देख लेना आप, फिर ये आपका ऐसा वो कर देंगे कि आपकी समझ में नहीं आएगा कहाँ से टांग खींच गया। अपना अपन क्या मारते हैं, सिक्को सिख ही सिक्का बैरी है ना, वो ऐसे है कि पग्गा में सिर फंसा लेते हैं, अपने बन जाते हैं, अपने बन के ही मारते हैं। और ये सच्चाई है, कड़वी सच्चाई है, 100% सच्चाई है ये, आप बता दिया आपको। अगली जो सच्चाई दिखाने जा रहे हैं उसमें मेरे को पता भक्तों को मिर्ची लगेगी, तकलीफ होगी, होती है तकलीफ मेरे को पता है, लेकिन सच सच ही रहेगा, ये बता दिया आपको। जो बोलते ना फ्रीडम ऑफ प्रेस, पत्रकारों की आज़ादी देशों के अंदर है, यहाँ नहीं है। यहाँ पर तो जो बार बार किसान आंदोलन के दौरान निकलते थे कि कलम पर इस पर बंदूक का पैरा है, तो वो है, वो है, फिर सच कहाँ देखें। हमारे को लगता है गोदी मीडिया कोई सच्चाई दिखाएगी ना, ये सच दिखाएंगे ना सच बताएंगे। नहीं तो आज विदेश अमेरिका में और दूसरे देशों में अखबारों के अंदर मेन हेडलाइन क्या छपी है बता दो, कोई भी बता दो, हम बता देंगे, दिखा देंगे बकायदा सबसे बड़े बड़े अखबारों के अंदर मेन हेडलाइन में क्या छपा हुआ है। तो खालसा राज आ चुका है, ये बता दिया आपको। अब घोषणा होगी, हम जो सोच रहे थे घोषणा अपने देश से होनी चाहिए कि भाई अपने देश में खालसा राज आना चाहिए, लेकिन घोषणा विदेश से होगी, ये कभी सोचा भी नहीं था किसी ने। ये होती है अकाल पुरख की कला, और वो अपनी जब कला बरतते हैं ना तो दुनिया देखती रह जाती है, ये याद रखना। सभी साथियों को राम राम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों। ऑफिशियल दीपक फौजी यूट्यूब चैनल, बात हक और सच की करेंगे, हक सच की बात हम करेंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है। गज के आँखों, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।